देखिए गाइस, हमारा घर का केला पक चुका है। हम इसे तोड़ के खाएंगे। और एक मेरे को टो केला, पका हुआ केला मेरा घर का। वाह, कितना फ्रेश केला। आपने कभी खाया है क्या? पेड़ में ही तोड़ के देखो गाइस। मेरा भाई हंस रहा है। छोटकी बाबू दे दे। मजा आ गया। कल और पक जाएगा, कल फिर से खाऊंगी।